अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मेरा नाम मोहम्मद इशफाक है और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्नीशियन सऊदी वाले। दोस्तों, ये कुंटेल का इलेक्ट्रिक हीटर है। इसका राड ख़राब हो गया है। इसमें एक ही राड होता है। ये राड ख़राब हो गया है। इसमें जो एलिमेंट होता है, स्प्रिंग होता है राड के अंदर, वो ख़राब हो गया है, जल गया है। तो वो अब हम ये इसका कंप्लीट जो राड है ये चेंज करेंगे। तो इसको खोलने के लिए ये इसमें फ्रंट की जाली लगी रहती है, इसमें दो स्क्रू होते हैं। ये खोल लेंगे और साइडों पे ये फिटिंग इसकी होती है वो निकाल लेंगे। तो उसके बाद जो इसके साइडों वाले कवर हैं वो खोल लेंगे। और ये जो लाक होते हैं इसमें देखें, ये लाक हैं, ये निकाल लेंगे दोनों दोनों साइडों से। और फिर साइडों पे जो कवर हैं उनके स्क्रू खोल लेंगे। दोनों साइडों पे इसी तरह स्क्रू लगे होंगे। स्क्रू हमने खोल लेने हैं। तो देखें, अंदर आपको नज़र आ रहा होगा एक वायर लगी हुई है। पहले साइडों वाले कवर खोल लेंगे, उसके बाद जो वायर अंदर आपको नज़र आ रही होगी, दिखाई थी हमने, वो वायर खोलनी है। उसमें नट लगा रहता है, दोनों साइडों पे नट लगे रहते हैं। नट खोल लेंगे। तो उसके बाद नट खोलने के बाद वायर निकालेंगे। वायर निकालने के बाद ये जो राड है उसको हम निकाल लेंगे। तो आइए आपको दिखाते हैं। ये 8 नंबर की गोटी होती है, उससे आप ये जो 8 नंबर का नट है ये खोल लें। खोलने के बाद वायर निकालें और फिर दूसरी साइड पे इसी तरह जो नट लगा होगा वो हमने खोल लेना है। तो ये भी दूसरी साइड से जो नट है वो खोल लेंगे। दोनों साइडों पे इसी तरह नट लगे रहते हैं। खोलने के बाद वायर, ये भी वायर जो है हम निकालेंगे, खोलेंगे और फिर राड को बाहर निकाल लेंगे। राड को एक साइड पे करके, थोड़ा पीछे करके, और इस तरह हम राड को बाहर निकाल सकते हैं। तो देखिए, अभी आपको दिखाते हैं। ये जो इसमें आपको एलिमेंट नज़र आ रहा है ये जल जाता है स्पार्किंग की वजह से, ज़्यादा चलने की वजह से। जब ऑटोमेटिक जो होता है हीटर ऑटोमेटिक नहीं होता, आला तूल चलता रहता है, यानी लगातार चलता रहता है। लगातार चलने की वजह से स्प्रिंग वीक हो जाता है और फिर उसमें स्पार्किंग होने की वजह से वो वायर जो है, एलिमेंट जो है, वो कट जाती है वायर अंदर से। तो ये नया राड है। ये 2000 वाट का राड होता है और तकरीबन 10 एम्पेयर लेता है ये। तो अभी इसकी फ़िटिंग करेंगे। देखें, एक साइड पे पहले लगाया हमने, उसको थोड़ा पीछे करके फिर यहाँ दूसरी साइड इस तरह हम फिट कर लेंगे। तो इसके बाद ये इसके लाक लगाएंगे। ये देखेंगे, इसके लाक लग गए। दूसरी साइड पे भी इसी तरह उसके लाक लगा लेने हैं। आपने लाक को लगा लेना है और फिर जो वायर और नट है वो अच्छी तरह हम टाइट करेंगे। अक्सर इसकी ये जो वायर हम लगा रहे हैं ये भी स्पार्किंग की वजह से कट जाती है, जल जाती है, ये भी ख़राब हो जाती है। और इसमें जो आपको ये जो ऑटोमेटिक नज़र आ रहा है ये बैलेंस स्विच होता है। अगर हीटर गिर जाए तो ये बिजली को कट ऑफ कर देता है, हीटर बंद हो जाता है। और ये सेफ्टी के लिए होता है, सेफ्टी स्विच, बैलेंस स्विच। तो अभी दूसरी वायर लगाएंगे। दूसरी वायर लगाने के बाद हम इसको ऑन करके देखेंगे। आपने बड़े आराम से इसको टाइट करना है। देखिए, इसमें जो ये वायर है इसकी, ये घूमती रहती है। इसको आपने अच्छी तरह पकड़ के टाइट कर लेना है, लूज़ ना रहे। लूज़ अगर रह जाएगी तो फिर स्पार्किंग होगी और स्पार्किंग होने की वजह से वायर जल जाएगी। और ये इसमें इसका जो ऑटोमेटिक होता है, टेम्परेचर सेट करने के लिए कितना आपको टेम्परेचर चाहिए उस हिसाब से आप इसको सेट कर लें। और अभी जी स्विच लगा के हम आपको ऑन करके दिखाते हैं। तो देखें, तकरीबन ये 10 एम्पेयर ले रहा है, 9.9। और आहिस्ता आहिस्ता ये रेड होगा।
तो ये देखें हीटर हमारा ऑन हो गया है। तो ये 2000 वाट का राड होता है एक ही, बहुत ज़्यादा इसकी हीट होती है। तो ये ज़्यादा सऊदी अरब में चलते हैं, यहाँ पाकिस्तान, इंडिया या बांग्लादेश में ये जो बिजली है बहुत ज़्यादा लेते हैं। अभी 10 एम्पीयर बहुत ज़्यादा जो बिजली है वो ये खींचता है। तो देखें ये अभी इसको ऑन करके हमने देख लिया, चेक हो गया। अभी साइडों के जो इसके कवर हैं इसकी हम फिटिंग करेंगे। तो दोस्तों इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हम इलेक्ट्रिक हीटर, गैस हीटर और केरोसिन हीटर रिपेयर करते हैं, और फ्रिज, एसी, सेपरेट एसी सब वीडियो डाउनलोड करते हैं। आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, आपको अच्छी अच्छी वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो